तो ये देख सकते हो दादर का रेलवे स्टेशन और सामने पूरा मार्केट हम एक्सप्लोर करेंगे क्योंकि ट्रेन रात को 11 बजे है। तो चलिए चलते हैं। और यहाँ पर जैसे ही नीचे आते हैं ना तो यहाँ पर ही बहुत बड़ी मार्केट होती है। अलग अलग फूड्स वैरायटी भी आपको, स्ट्रीट फूड भी आप एंजॉय कर सकते हो। यहाँ पर क्लोथ्स ज़्यादा मिलते हैं, देख सकते हो आप। और यहाँ से जैसे ही ये देखो बहुत ही बड़ा क्लाउड और यहाँ पर क्लोथ्स आप देख सकते हो। वेंडर यहाँ पर लेकर बैठे हैं। तो थोड़ा आगे चलते हैं और पूरा एक्सप्लोर करते हैं इस मार्केट को।